बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर हेल्पिंग हेल्थ में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक खांसी कफ़ के हवाले से है। कफ़ क्या है, इसकी टाइप्स क्या है और ये क्यों होती है और इसका इलाज कैसे मुमकिन है, इलाज कौन सी खांसी का इलाज करवाना चाहिए कि नहीं करवाना चाहिए, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा ज़रूर देखें। इंशाअल्लाह इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि खांसी है क्या। खांसी बेसिकली एक कुदरती जिस्मानी अमल है जो गले और सांस की नाली में जमा होने वाली बलगम, मट्टी, धूल या खारिश से पैदा होने वाले ज़रात को साफ़ करने के लिए होती है। यह जिस्म का एक हिफाजती निज़ाम है जो जिस्म के अंदर सांस की नालियों को साफ़ रखने में मदद करता है। तो जब आपको खांसी होती है तो खांसी से जो बलगम, जो म्यूकस, जो गंदे ज़रात होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं और ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने में भी मदद देता है। खांसी की टाइप्स की बात की जाए तो खांसी की मुख्तलिफ टाइप्स होती हैं। मुद्दत के लिहाज से जो खांसी होती है जैसे कि शदीद खांसी, एक्यूट कफ़ जिसको कहते हैं, ये 3 हफ्तों से कम अरसे तक रहती है। ये अमूमन खांसी, नज़ला, ज़ुकाम या वायरल इन्फेक्शन की वजह से होती है। कुछ खांसी ऐसी होती है जैसे कि शदीद खांसी जिसको सब एक्यूट कफ़ कहते हैं, ये 3 से 8 हफ्तों तक रहती है। अक्सर इन्फेक्शन के बाद बाकी रह जाती है। क्रोनिक कफ़ जिसको पुरानी खांसी कहते हैं, 8 हफ्तों या इससे भी ज़्यादा अरसे तक रहती है। ये दमा, एलर्जी, कुछ फेफड़ों की बीमारियां जैसे टीबी की अलामात, ब्रोंकाइटिस की, इस तरह की अलामात हो सकती है। बलगम की मौजूदगी के लिहाज से खांसी जो होती है जैसे कि कुछ खुशक खांसी होती है जो बग़ैर बलगम की होती है, तो ये गले की खराश, एलर्जी या दमे की वजह से भी हो सकती है। बलगम वाली खांसी ये ऐसी खांसी होती है कि जब आपको बलगम आती है तो बलगम के साथ खांसी होती है ताकि जो बलगम है वो फेफड़ों से बाहर निकल जाए। यह आमतौर पर फेफड़ों के इन्फेक्शन की वजह से जैसे नमूनिया या ब्रोंकाइटिस की वजह से होती है। आवाज़ के लिहाज से कुछ खांसी होती है, भौंकने से कुछ जैसे ब्रेकिंग कफ होती है, आमतौर पर बच्चों में होती है और ये गले या सांस की नाली में इन्फेक्शन की अलामत भी हो सकती है। कुछ ऐसी खांसी होती है दम घुटने जैसे कॉफिंग का, जिससे कोई चीज़ गले में फंसने की वजह से खांसी होती है, तो इसकी वजूहात मुख्तलिफ हो सकती हैं। समटाइम्स किसी एलर्जी की वजह से खांसी होती है, ख़ास तौर पर मट्टी, धूल या मौसमी तब्दीलियों की वजह से, और मट्टी के कुछ ऐसे ज़रात होते हैं जो आपके नाक में या गले में जाते हैं जिसके इरिटेशन की वजह से खांसी होती है। कुछ अफराद को दमे की वजह से खांसी होती है जिसके अंदर जो फेफड़ों की नालियाँ होती हैं वो सिकुड़ जाती हैं। आमतौर पर ये रात के वक्त ज़्यादा होती है। दिन में आप बिल्कुल ठीक होते हैं, जैसे दर्दी होती है या मौसम की तब्दीली की वजह से सांस लेने में घुटन होती है, तो इसके साथ अक्सर अमूमन जो अस्थमा के मरीज़ होते हैं उनको रात के वक्त भी खांसी होती है। कुछ खांसी ऐसी भी होती है जैसे कि रेफिलोकिस खांसी जिसको GERD भी कहते हैं। ये अमूमन मैदे की तेज़ाब, जैसे कि अक्सर लोगों को जो मैदे की तेज़ाबियत होती है, सीने में जलन होती है, तो ऐसी सूरत में भी खांसी होती है। ये भी एक खांसी की बड़ी वजह है। तो तंबाकू नोशी, जो अक्सर लोग सिगरेट नोशी करते हैं, बहुत ज़्यादा सिगरेट का इस्तेमाल करते हैं, तो सिगरेट के इस्तेमाल से भी जो खांसी पैदा होती है जिसको तंबाकू नोशी की खांसी भी कह सकते हैं। या ये समटाइम्स खुद ब खुद भी ठीक हो जाती है, लेकिन ये कभी कभार ये मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का भी सबब बनती है। तो खांसी एक अलामत है जो मुख्तलिफ बीमारियों या हालात की निशानदेही करती है। खांसी बेसिकली एक बीमारी नहीं है, ये अलामत होती है, ये हमें साइन, ये सिग्नल देती है कि हमें किसी किस्म का कोई इन्फेक्शन जो घेरा हुआ है। तो ऐसी सूरत में अगर आपको खांसी 3 हफ्तों से ज़्यादा रहती है या इसके साथ अगर आपको मुख्तलिफ किस्म की अलामत हो जो पहले मैंने अर्ज़ की, तो ज़रूर आप इसको इग्नोर ना करें, तो आप अपने करीबी डॉक्टर से रजू करें ताकि आपको खांसी की नौइयत के मुताबिक आपकी डायग्नोस किया जा सके, आपको किस किस्म की खांसी उसके मुताबिक इलाज किया जा सके। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की इस न्यू वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी मालूमाती वीडियो के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।